अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। क्या हाल चाल आप सबका। आई होप आप और आपके बर्ड्स बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। उस्मान आपकी खिदमत में हाजिर है विद अनदर टॉपिक। आज का जो हमारा टॉपिक है वो एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं डिस्कस करना चाह रहा था अपने व्यूवर्स के साथ, सब्सक्राइबर्स के साथ। उसको हम कहते हैं लोडिंग पीरियड। ये एक ऐसा पीरियड होता है जो ब्रीडिंग सीजन आपकी जो पेयर होता है उसकी लेइंग से पहले 1 महीने तक का जो ड्यूरेशन होती है उसको हम कहते हैं बर्ड्स का लोडिंग पीरियड। लोडिंग पीरियड में होता क्या है, जैसे जो आपको पता है कि गर्मियों में और बरसात के मौसम में हम कम सॉफ्ट फूड देते हैं, कम मल्टीविटामिन देते हैं, जो खुराक है बर्ड की वो थोड़ी सी कम हो जाती है। बर्ड भी जो है वो दाना और सीड मिल्क जो है वो कम खाता है। उससे जो है बर्ड्स के अंदर थोड़ी सी डेफिशिएंसी पैदा होती है। उस डेफिशिएंसी को, उस कमी को दूर करने के लिए हम एक 15 से 20 दिन अप टू 30 डेज यानी कि 15 दिन से लेके 1 महीने तक का जो है एक पीरियड जो है उसको स्पेसिफाई करते हैं, जिसको हम लोडिंग पीरियड कहते हैं। अच्छा, ये लोडिंग पीरियड जो है वो आप कब से स्टार्ट होता है? लोडिंग पीरियड नॉर्मली 15 डेज बॉक्सेस लगाने से 15 दिन पहले से स्टार्ट हो जाता है। और ये कब तक रहता है? ये रहता है जब तक कि आपके बर्ड की लेइंग नहीं आ जाती, यानी कि जब तक पेयर आपके लेइंग नहीं कर देता तब तक जो है ये पीरियड जो है वो रहता है। तो आप जो है अपने एरिया के मुताबिक, अपनी सिचुएशन के मुताबिक, टेम्परेचर हालात के मुताबिक जो है स्पेसिफाई करेंगे कि आपका पीरियड अभी चल रहा है या ख़त्म हो गया है या आप उसको अभी मजीद जो है वो स्टार्ट कर सकते हैं। तो लेइंग आने से पहले पहले जो है ये लोडिंग पीरियड जो है आप अपना जो है इसमें जो चीज़ें मैं आपको बताऊंगा वो आप इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। इससे होगा ये कि आपके बर्ड की जो डेफिशिएंसी कमी है वो पूरी हो जाएगी और आपका बर्ड जो है वो फुली रेडी हो जाएगा ब्रीडिंग करने के लिए। और फुली रेडी होने से मुराद ये है कि आपको क्लच अच्छे आएंगे, आपको एग्स की तादाद अच्छी आएगी, एग्स जो है वो पूरे आएंगे, बड़े एग्स आएंगे, कैल्शियम की तादाद पूरी होगी, उनके अंदर फर्टिलिटी का इशू नहीं आएगा उसके अंदर, तो आपका क्लच अच्छा जाएगा और बर्ड की सेहत भी अच्छी होगी। तो चले आए वीडियो के अंदर डिस्कस करते हैं कि लोडिंग पीरियड में अपने बर्ड्स को कैसे तैयार करना है। राइट व्यूअर्स, लोडिंग पीरियड के अंदर सबसे पहली चीज़ और इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आपने सॉफ्ट फूड इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आपने सॉफ्ट फूड जो है अगर आप नहीं दे रहे थे तो आपने देना स्टार्ट कर देना है। अगर वीक में 1-2 दफ़ा दे रहे थे तो रोज़ देना शुरू कर देना है। और अगर रोज़ दे रहे थे तो उसकी मिकदार जो है वो डबल कर देनी है। मैं जो हूँ, जैसे मैं इम्प्लीमेंट करता हूँ इस पीरियड को, मैं लवर्स को दिन में 2 दफ़ा सॉफ्ट फूड देता हूँ। वो कैसे कि मैं मॉर्निंग टाइम में उनको कोई भी चीज़ देता हूँ, आप दे सकते हैं, मिक्स करके दे सकते हैं, अलहदा दे सकते हैं, एग फूड दे सकते हैं, ग्रीन वेजिटेबल्स, सोप सीड, जो मर्जी आप उनको दे सकते हैं। लेकिन दोपहर के टाइम यानी कि दोपहर जैसी गुजरती है, इवनिंग के टाइम पे मैं उनको छल्ली देता हूँ, यानी कि मैं भुट्टा देता हूँ, कॉर्न जिसे आप कहते हैं, वो मैं उनको एवरी डे प्रोवाइड करता हूँ। इन 15 से 30 दिन के अंदर जो लोडिंग पीरियड है बर्ड का, इसके अंदर मैं उनको 2 दफ़ा दिन में सॉफ्ट फूड देता हूँ। मॉर्निंग टाइम पे डिफरेंट चीज़ और दोपहर और इवनिंग के अंदर मैं उनको रोज़ भुट्टा देता हूँ। छली जो है, कॉर्न जो है, वो वैसे भी उनके लिए बहुत अच्छी है, बर्ड के अंदर जान पैदा करती है, उनका साइज अच्छा करती है। तो सॉफ्ट फूड जो है वो आपने डबल कर देना है जो आप पहले दे रहे थे लोडिंग पीरियड के अंदर अपने बर्ड्स को। नंबर 2 पे आगे जी मल्टीविटामिन और बाकी चीज़ें। मल्टीविटामिन और बाकी चीज़ें भी जो हैं वो भी, उनकी भी क्वांटिटी आपने उतनी रखनी है जैसे कि आप मिकदार उनकी पानी में उनको हल करके दे रहे थे। लेकिन उनकी जो देने का टाइम है, यानी कि अगर आप वीक में 1 दफ़ा दे रहे थे तो आपने 2 से 3 दफ़ा देना है, यानी कि आपने जो उनकी मिकदार है, जो उनकी ड्यूरेशन है, उसको डबल कर देना है। अगर आप रोज़ दे रहे थे तो वेल एंड गुड है। अगर आप वीक में 1 या 2 दफ़ा दे रहे थे तो आपने इनकी जो मिकदार है, जो इनकी ड्यूरेशन है, वो डबल कर देनी है। उससे ये होगा कि आपके बर्ड जो है वो हीट पे आएंगे। मल्टीविटामिन, इलेक्ट्रो जो है आपके प्रोबायोटिक, ये चीज़ें जो हैं ये आपके बर्ड्स को जो है वो हीट पे लेके आती हैं। डिफरेंट किस्म के लोग जो है वो मल्टीविटामिन और ब्रीडिंग फार्मूलाज यूज़ करते हैं, तो वो अब आप यूज़ कर सकते हैं। मैं लाहौर में बेच करता हूँ। इस वक्त जो है हमारा लोडिंग पीरियड चल रहा है, ठीक है। आपने पीछे देखा होगा कुछ बॉक्सेस लग गए हैं और कुछ अभी मैंने लगाने हैं। सारे बॉक्सेस एक साथ नहीं लगते। जो आपके बर्ड्स हैं उनको उनकी कंडीशन आपने देखनी होती है कि वो ब्रीडिंग कंडीशन में आए हैं या नहीं आए, उसके बाद ही आपने उनको बॉक्सेस लगाने होते हैं। तो बर्ड की लेइंग आने तक जो है मैं ये सारी चीज़ें जारी रखूँगा। मल्टीविटामिन का कोर्स मैंने डबल कर दिया है, सॉफ्ट फूड जो है वो मैंने डबल कर दिया है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं सीड मिक्स की। सीड मिक्स के अंदर जो चीज़ें गर्म थी, जो आपने पहले निकाली हुई थी, जैसे खुरतम था या जो सनफ्लावर सीड थे, बहुत ज़्यादा ऑयली सीड थे, वो उनकी मिकदार जो आपने बढ़ा देनी है, क्योंकि अब जो है वो बर्ड को प्रॉपर न्यूट्रिशन की ज़रूरत है। बर्ड को जो है फुल न्यूट्रिशन मिलेगी तब जाके वो लेइंग अच्छी करेंगे, एग्स की तादाद बढ़ेगी,
और बर्ड जो आपका हेल्दी रहेगा तो एग भी अच्छे होंगे, आगे वो बच्चे भी अच्छे जो है वो उनको हैच करेंगे और बच्चों को जो है वो अच्छी तरीके से पालेंगे। तो ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ थी जो अक्सर लोग मिस कर जाते हैं, लेकिन मैं आपके साथ ये वीडियो में डिस्कस करना चाह रहा था। तो अपने जो बर्ड्स हैं उनका 100 फुट डबल कर दें, उनके मल्टीविटामिन उनको पहले से ज़्यादा दें, उनको जो प्रोबायोटिक है वो भी आप उनको पहले से ज़्यादा दें। सीड मिक्स के अंदर जो चीज़ें आपकी मिसिंग थी उनको आपने पूरा कर लेना है, फुरसम आप ऐड करवा लें। उसके अंदर आप जो है वो इसके अंदर कनेरी सीड है वो ऐड करवा सकते हैं। इसके अलावा जो है आप उसके अंदर सनफ्लावर की तादाद जो है वो बढ़ा दें अब, क्योंकि ये ऑयली सीड है, ब्रीडिंग के लिए बहुत अच्छा होता है। गर्मियों में हमने कम की थी इसकी तादाद, बस सर्दियों में अब आपने सीजन में इसको बढ़ा देना है। इसके अलावा एक और चीज़, मैंने पिछले सीजन में अपना एक ब्रीडिंग फार्मूला जो कि नेचुरल था वो डिस्कस किया था। जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी वो वीडियो जाकर देख सकते हैं। वो ब्रीडिंग फार्मूला भी अब आप यूज़ कर सकते हैं। उसके अंदर 2-3 बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी। उसमें थी एक अलसी, एक थी तिल और एक थी कनेरी सीड। ये तीनों चीज़ें मैं मिक्स करके 100 फूड के अंदर देता था बर्ड्स को। ये बहुत गर्म होती हैं, ये भी अब आप स्टार्ट कर सकते हैं। वीक में 1 या 2 दफ़ा देना अपने बर्ड्स को स्टार्ट कर सकते हैं। ये जो आपका लोडिंग पीरियड है इसको आपने रोकना कब है, ये कब खत्म होगा, जब आपके बर्ड की लेइंग आना शुरू हो जाएगी। यानी कि आपका बर्ड जो है वो लेइंग करना शुरू कर देगा, एग्स ले करना शुरू कर देगा, तब आपने जो लोडिंग पीरियड है इसमें जितनी भी चीज़ें हमने डबल की हैं या जितनी भी चीज़ों की तादाद बढ़ाई है वो आपने बैक टू नॉर्मल कर देनी है। 100 फूड जो है वो दिन में 1 दफ़ा कर देना है। मल्टीविटामिन की जो नॉर्मल रूटीन थी वो आपने कर देनी है। जो मेरी रूटीन थी, नॉर्मल रूटीन है, वो यही है कि मैं मल्टीविटामिन वीक में 1 दफ़ा देता हूँ, प्रोबायोटिक्स भी वीक में 1 दफ़ा देता हूँ। जो आपके प्रोटीन हैं, प्रोटीन्स वगैरह और बाकी जितनी चीज़ें हैं, कैल्शियम हो गया, विटामिन D3 हो गया, ये भी मैं वीक में 1 दफ़ा देता हूँ। सारी चीज़ें मैं वीक में 1 दफ़ा देता हूँ। मैं इनको रोज़ इस्तेमाल नहीं करवाता। मेरा ज़्यादातर जो कंसर्न होता है वो नेचुरल फूड होता है। मैं 100 फूड ज़्यादा देता हूँ, अच्छा 100 फूड देता हूँ। कोशिश पूरी ये करता हूँ कि जितनी न्यूट्रिशन है वो 100 फूड के अंदर उनकी पूरी हो। सप्लीमेंट के तौर पे मैं ये चीज़ें उनको यूज़ करवाता हूँ और लोडिंग पीरियड में ये सारी चीज़ें मैं डबल करता हूँ 15 से 20 दिन के लिए। उसके रिजल्ट मेरे पास बहुत अच्छे आए हैं एंड होपफुली आपको भी इस वीडियो से काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है इसको लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और आगे लोगों के साथ भी इसको शेयर करें। होपफुली जो है आपके बर्ड्स जो है वो इंशाल्लाह ताला अच्छी ब्रीड करेंगे। जितने मेरे व्यूवर्स हैं, सब्सक्राइबर हैं, विश यू बेस्ट ऑफ लक। आई रियली होप कि आपका जो है ब्रीडिंग सीजन बहुत अच्छा गुजरे, आपको अच्छी जो है वो आउटकम मिले, अच्छे टिप्स मिले। और आई रियली होप कि आज जिन लोगों को मैंने ये काम स्टार्ट करवाया था या जिन्होंने मेरे से बर्ड्स बाय किए हैं उनके बर्ड्स अच्छे सेल हों, जल्दी सेल हो, वो पैसे अर्न कर सकें और वो मुझे दुआएं दे सकें। इस तरह अगर आपको कोई हेल्प की ज़रूरत है तो आप मुझे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। किसी किस्म का इशू है तो वो मेरे से डिस्कस कर सकते हैं। तो आप मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में विद अनदर टॉपिक। तब तक के लिए अपने बर्ड्स का, अपने पेरेंट्स का ख्याल रखें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।